सबसे पहली चीज जो इंसान ने खोजी थी वो थी लाइन। दुनिया में कहीं पे लाइन नहीं, ये सबसे पहला उसका सर्जन है इंसान का, लाइन का। और जो हमें दिखाई देता है वो है रंग। तो मैं सबसे पहले मेरी अपनी बात रखने से पहले रेखा और रंग के बारे में मेरी एक बात पढ़ता हूं, आप गौर से सुनिएगा, बहुत ही मजा आएगा। रेखा और रंग। विश्व में सर्वत्र रेखा प्रकट होने का प्रयास करती है, परंतु रंग तो बस रंग, ऊपर नीचे चारों तरफ जहां देखो वहां रंग ही रंग। बेचारी रेखा थक गई है। यद्यपि रेखा को प्राप्त करने हेतु जूझते पदार्थों को भी रंग नहीं छोड़ता। रेखा को ढूंढते ढूंढते वन के वृक्ष अपने हाथ चारों ओर फैलाते हैं, किंतु रंग आकर उनका हाथ थाम लेता है। जल का प्रवाह तरंग के सूर में वक्राकार होकर रेखा के उद्देश्य को निभाकर बहता है। इतने में तो रंग आकर उसके नेत्रों में नीले रंग की बौछार कर देता है और उसका मजाक बनाता है। बारिश के दिनों में बिजली और बरसात की धार रेखा का अपना जयघोष पूरे आकाश में गूंजाती है। उसके उत्तर में मेघ धनुष का टंकार कर रंग अपनी सेना लेकर सप्तरंगी ध्वज लहराता वायु वेग से उमड़कर चारों दिशाओं को घेर लेता है। रेखा पर रंग का विजय ध्वज लहराता है। रेखा के दुख की कोई सीमा नहीं। पूरे विश्व में जहां देखो वहां रंग की ही लीला है। तितली को एक बार अभिमान हुआ और उसने कहा, बस मुझे तो रंग ही चाहिए, मुझे तो रेखा ही चाहिए। जहां उसकी नहीं चलती है वहां धमकी देकर भी रेखा को प्रकट होने का मौका वो नहीं देता। कजरारी रेखा वाले हिरन या शरीर पर काले पट्टे वाले शेर, दोनों प्राणी रंग की धमकी से वन की गटाओं में ऐसे छुप जाते हैं कि उसका पता लगाना भी मुश्किल हो जाता है। रेखा अंततः दुखी होकर पर्वत छोड़कर आकाश में भाग जाने का प्रयास करती है, परंतु वहां भी रंग तो उसके पीछे पीछे स्वयं बादलों के रथ में से रंगीन धुंध उड़ाता वो आकाश में सब जगह रंग बिखेर देता है। रेखा के दुख की कोई सीमा ही नहीं रही। पर्वत की तलेटी में बहती नदी से रेखा का दुख देखा नहीं गया। वो उसे अपनी छाती से लगाकर दूर समुद्र की ओर ले जाने का प्रयास करती है। पर्वत का झरना रेखा को संभाल कर खेतों में बहाता ले जाता है, परंतु रंग उसका पीछा कहां छोड़ता है। उन दोनों से वो कहता है, नदी तुम्हारे पंथ के छोर पर है रंगीन समुद्र, और तुम झरने खेतों के बाद है मृग मरीचिका। जितना भी दूर जाना चाहोगे मैं तुम्हारे आगे ही रहूंगा, अंत में तो तुम मुझे ही पाओगे। नदी के वक्षस्थल पर रेखा भय से कंप का पकड़ थरथरा जाती है और झरनों के मार्ग में भी वो कंपित हो उठती है। ऐसे ही जहां देखो वहां सीमा की रेखा रंग के समुद्र में डूब जाती है। पूरे जगत में बेचारी रेखा को तो ठहरने के लिए स्थान ही नहीं मिलता। रंग के प्रकाश से पूरा विश्व खचित है। विश्व की नस नस में रेखा की वेदना का असह्य दुख भरा हुआ है, परंतु वो व्यक्त नहीं हो पाता। उसका कारण रंग आकर रेखा के दुख भरी कहानी पोष देता है। एक बार भी रेखा को खुलकर बोलने का मौका नहीं देता।